हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बता रही हूँ ये जेंट स्वेटर का डिज़ाइन। वैसे तो आप इस डिज़ाइन को किसी पर भी डाल सकते हैं, बहुत ही आसान है और जो बिगनर्स हैं वो भी इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो सिर्फ 4 फंदों का डिज़ाइन है। बीच में मैंने 2 फंदे जो हैं वो गैप के लिए डाले हैं। आप चाहें तो इसमें 4 फंदे भी गैप के लिए डाल सकते हैं। तो 4 और 2 6 फंदों का मल्टीपल करना है और प्लस लास्ट में आप 2 फंदे कर लेंगे, क्योंकि एंड में थोड़ा सा गैप देने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो 2 हैं। तो आप 6 फंदों का मल्टीपल करके लास्ट में 2 फंदे उसमें प्लस कर लेंगे तो आपका डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। और बहुत ही आसान डिज़ाइन है, सिर्फ 4 लाइन का है। बिगनर्स के लिए भी है, बहुत आसानी से बना सकते हैं। और मैंने इस डिज़ाइन को 2 कलर्स पे डाला है, एक डार्क पे और एक लाइट पे। तो आप इस डिज़ाइन को किसी भी कलर पे डालेंगे ये अच्छा ही लगेगा। इस पे भी अच्छा लग रहा है और इस पे भी अच्छा दिख रहा है, तो आप किसी पे भी इसको डाल सकते हैं। मफलर पे भी आप इसको डाल सकते हैं, बच्चों के स्वेटर पर डाल सकते हैं, लेडीज पे भी डाल सकते हैं। तो देखिए कैसे बनाना है इसको। डार्क कलर पे आपको दिखाती हूँ कि हम इसको कैसे बनाएंगे। तो डार्क कलर पे मैं इसको डालती हूँ। देखिए ये है ग्रीन कलर पे मैंने इसको डाला हुआ है। तो मैं इस पे दिखाती हूँ कि इसको कैसे बनाना है। शुरू की लाइन से मैं बता रही हूँ, स्टार्टिंग की लाइन से आपको ऐसे ही करना होता है जैसे मैं बता रही हूँ। एक फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ किया, अब 2 फंदे उल्टे, 1 और ये 2 फंदे उल्टे बनाए, अब धागा पीछे किया। अब जो 4 फंदे हमने सीधे बनाए हैं, बनाए नहीं है, शुरू से मैं बता रही हूँ, जैसे पहली लाइन से आपको ऐसे ही करना है। पहले एक फंदा उतारा, 2 फंदे हमने उल्टे बनाए। अब ये इन 4 फंदों में हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो 4 फंदों को हम पहले 2 फंदों को 4 फंदों में से पहले जो 2 फंदे हैं उनमें हम ऐसे सिलाई डालेंगे। ये 4 फंदे हैं तो इनमें हम शुरू के 2 फंदों में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक बार इसको ऐसे बनाएंगे पहले, और फिर जो पहला फंदा है उसमें निडल डालेंगे ऐसे और एक फंदा इसमें से और बनाएंगे। तो ये 2 फंदे थे, 2 का हमने 2 ही बना दिया फिर से। फिर जो नेक्स्ट दो सीधे फंदे हैं उनमें भी हम ऐसे डालेंगे, एक बार बनाएंगे इनको। 2 फंदों में हम निडल डाल रहे हैं और एक बार पहले वाले फंदे में फिर से डालेंगे और इसको निकाल देंगे दोनों को। फिर धागा आगे करेंगे, 2 फंदे उल्टे, 1 और ये 2, फिर धागा पीछे किया। अब फिर से 2 फंदों में ऐसे निडल डालनी है, ध्यान से देख लीजिए एक बार। पूरी लाइन हमें ऐसे रिपीट करते हुए जाना है। 2 फंदे उल्टे और 2 फंदों में ऐसे निडल डाली, एक बार बनाया इसको। फिर जो पहला फंदा है इसमें से पहले फंदे में ऐसे निडल डाली, एक फंदा और बनाया और दोनों को ऐसे उतार दिया। फिर 4 फंदों में कर रहे हैं तो इसलिए पहले 2 में फिर 2 में और ऐसे ही किया। फिर एक बार इसमें निडल डाली फिर से और ये ऐसे छोड़ दिया। 2 फंदे उल्टे बनेंगे बीच में, 1 और ये 2, फिर धागा पीछे। फिर से 2 फंदों में हमें ऐसे निडल डालनी है, इस तरह से ऐसे करके डालनी है। फिर ऐसे इस पे एक फंदा बनाना है पहले, फिर पहले वाले फंदे में फिर से ऐसे निडल डाली और इसको भी बना दिया। तो यहाँ पे 2 फंदे हैं, 2 को हम 2 ही बना रहे हैं इसलिए हम ऐसा करते हैं। फिर से 2 फंदों में निडल डाली, इसको एक बार ऐसे बनाया, फिर पहले वाले में हम निडल डालेंगे और इसको ऐसे बनाएंगे और दोनों को छोड़ देंगे। यही आपका डिज़ाइन है 4 फंदों में जो बन रहा है और इसको आपको पूरी लाइन पे रिपीट करते हुए जाना है। फिर 2 फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर से वही रिपीट करना है। 2 फंदों में ऐसे निडल डाली, ऐसे बनाया इसको, पहले वाले फंदे को फिर से ऐसे करके बनाया और इसको उतार दिया। फिर 2 फंदों में निडल डाली, ऐसे इसको निकाला ऐसे, फिर पहले वाले में ऐसे डाला और ये बना लिया, उतार दिया इसको। 2 फंदे उल्टे ही रहेंगे, 1 और 2। ये पहली लाइन है तो पहली लाइन में आप ऐसे ही करेंगे। दूसरी और तीसरी लाइन से आपको सारे फंदे समझ में आ जाएंगे कहाँ पे सीधे हैं और कहाँ पे उल्टे हैं। तो ऐसे फिर से 2 फंदों के बाद ऐसे 2 उल्टे फंदों के बाद 2 फंदों में निडल डाली, बनाया इसको, एक बार और बनाया ऐसे, फिर उतार दिया। फिर 2 फंदों में निडल डाली, बनाया एक बार, फिर से दूसरे पहले वाले फंदे में ऐसे
निडिल डाल के इसको ऐसे एक फंदा और, अब 2 फंदे उल्टे। इसी तरीके से आपके पास भी लास्ट में 2 फंदे उल्टे आ जाने चाहिए। और अब लास्ट का फंदा एक सीधा ऐसी। अब देखिए उल्टी लाइन जो है, उल्टी लाइन में जो जैसा फंदा दिख रहा होगा उसको वैसे ही बनाना है। उल्टी लाइन में 2 फंदे सीधे और 4 फंदे उल्टे। हर उल्टी लाइन आपकी ऐसी आएगी, 2 फंदे सीधे और 4 फंदे उल्टे। जो भी 2 फंदे जो सीधे दिख रहे हैं वो सीधे और 4 फंदे उल्टे दिख रहे हैं वो उल्टे। तो सारी जो आपकी उल्टी लाइन जितनी भी आएंगी आपकी वो ऐसी ही बनेंगी, 2 फंदे सीधे और 4 फंदे उल्टे, इस तरीके से। चार फंदे उल्टे, फिर 2 फंदे सीधे, फिर 2 फंदे सीधे, 4 फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे और ये लास्ट का फंदा। अब देखिए 2 लाइन इसकी कंप्लीट हो गई हैं। अब तीसरी लाइन में देखिए इसको कैसे बनाना है। एक फंदा उतारेंगे, 2 फंदे उल्टे, हर लाइन में 2 फंदे ये उल्टे ही रहेंगे। अब देखिए अब ये 4 फंदे आपके सीधे आपको दिख जाएंगे, जिनमें हमने डिजाइन बनाया था वो फंदे आपको सीधे दिखेंगे। तो इन्हीं में हमें पूरे जितना भी आप कंटिन्यू करेंगे उसमें आपको डिजाइन बनाते हुए जाना है। तो देखिए इसमें से पहला फंदा हम बुनेंगे ऐसी, 4 फंदों में से पहला फंदा एक ऐसी बनाया। अब जो बीच के 2 फंदे हैं उनमें ऐसे निडिल डाली, एक बार बनाया, फिर एक बार इसको पहले वाले को बनाया और ये छोड़ दिया और एक फंदा सीधा। तो ये 4 फंदे टोटल हो गए। फिर धागा अपनी तरफ, 2 फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। इसमें से 4 फंदों में से हमने एक फंदा ऐसे बनाना है, 2 फंदों में निडिल ऐसे डालनी है जैसे हम पहले कर रहे थे। पहले हम 4 में कर रहे थे, अब बीच के 2 फंदों में कर रहे हैं। ऐसे इसको बनाया, एक बार पहले वाले में फिर निडिल डाली और इसको ऐसे उतार दिया दोनों को। एक फंदा ऐसे बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, 2 फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा बनाया, 2 में ऐसे निडिल डाली, पहले वाले फंदे में फिर से ऐसे सलाई फिर से डाली और एक फंदा ऐसी। तो अब इसको ऐसे ही कंटिन्यू करना है। हर जो भी तीसरी लाइन है इसकी ऐसी आएगी। सिर्फ 4 लाइंस का ही डिजाइन है। तीसरी लाइन है ये, एक फंदा बुना, 2 फंदों में ऐसे निडिल डाली, पहले वाले में फिर डाली और अब एक फंदा ऐसी, 2 फंदे उल्टे, फिर पहला फंदा बनाया, 2 फंदों में ऐसे सिलाई डाली, फिर पहले वाले में डाली और अब ये एक फंदा ऐसी बनाया, फिर 2 फंदे उल्टे, 1 2 और ये लास्ट का फंदा। अब उल्टी लाइन में जो जैसा दिख रहा है, जो फंदा आपको उल्टा दिखेगा वो उल्टा बनाएंगे और जो सीधा दिख रहा है वो सीधा ही बनाएंगे। पहला उतारा, 2 फंदे सीधे और 4 फंदे उल्टे। पूरी उल्टी लाइन आपकी ऐसी आएगी। इसी तरीके से डिजाइन आपका बनता हुआ जाएगा। एक बार फिर से पहली और दूसरी लाइन तीसरी लाइन में रिपीट करके दिखा देती हूँ। पहली लाइन में आपको ऐसा करना है, एक फंदा उतारना है, 2 फंदे उल्टे, 1 और ये 2 फंदे उल्टे बनाए। अब जो नेक्स्ट 2 फंदे हैं उनमें आपको 2 फंदों में साथ में निडिल डालनी है। ऐसे करके एक बार बनाया, इसको ऐसे उतारना नहीं है, सिर्फ बनाना है। और जो पहला वाला है इन दोनों में से उसमें फिर से निडिल डाली, एक बार बनाया और ये उतार दिया। फिर नेक्स्ट 2 में भी आपको वही करना है, दोनों में साथ में निडिल डाली, निकाला इसको, फिर पहले वाले में फिर से सिलाई ऐसे डाली,
ऐसे बनाया और ये दोनों को उतार दिया। धागा अपनी तरफ, 2 फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर इन 2 फंदों में साथ में ऐसे नीडल डाली, एक बार बनाया, उतारना नहीं है, बनाया इसको, फिर पहले वाले फंदे में फिर से एक बार नीडल डाली और ऐसे निकाल दिया। फिर से नेक्स्ट 2 फंदों में सिलाई ऐसे डाली, उतारना नहीं है, फिर पहले वाले में डाली और ये बना दिया। पूरी लाइन पहली वाली ऐसी रिपीट होगी। 2 फंदे उल्टे, धागा पीछे, इन 2 फंदों में नीडल डाली, ऐसे करके इसको बनाया, फिर पहले वाले को बनाया, फिर 2 जो फंदे हैं उनमें फिर से नीडल डाली, बनाया इसको, पहले वाले को फिर से बनाया और ये ऐसे उतार दिया। फिर धागा अपनी तरफ, 2 फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर से वही पूरी लाइन वैसे ही रिपीट करनी है आपको। 2 फंदे उल्टे के बाद फिर से यही करना है। 2 फंदों में नीडल डाली, फिर से 4 फंदों में आपको यही करना है, पहले 2 में फिर 2 में ऐसे, फिर 2 फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, फिर से वही करना है। 2 फंदों में नीडल डाली और ये पहले वाले को बनाया, उतार दिया, फिर 2 में डाली, फिर पहले वाले को ऐसे बनाया, फिर उतार दिया। 2 फंदे लास्ट में उल्टे और ये लास्ट का फंदा। अब उल्टी लाइन जितनी भी आएंगी उनमें जो फंदा आपको जैसा दिखेगा आपको वैसे ही बनाना है उसको। उल्टी लाइन में कोई डिज़ाइन नहीं है, तो आपको सीधा दिख रहा है, 2 फंदे सीधे और 4 फंदे उल्टे। हर उल्टी लाइन आपकी ऐसी आएगी। चार फंदे उल्टे, फिर 2 फंदे सीधे, 4 फंदे उल्टे, ऐसी आपकी पूरी उल्टी लाइन बनती हुई जाएगी। देखिए उल्टी लाइन बना ली। अब सीधी लाइन तीसरी वाली जो आपको बनानी है, उल्टी लाइन के बाद 1 फंदा उतारा, धागा आगे किया, 2 फंदे उल्टे, धागा पीछे किया। पहला फंदा आपने ऐसे बनाया 4 फंदों में से, और 2 जो बीच के हैं उनमें ऐसे निडल डाली, साथ में 1 फंदा बनाया उसमें से, फिर पहले वाले फंदे में से 1 फंदा बनाना है और इसको उतार देना है दोनों को। फिर 1 फंदा ऐसे बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, 2 फंदे उल्टे, पूरी लाइन ऐसी रिपीट करनी है। 1 फंदा बनाना है, 2 में ऐसे निडल डालनी है, एक बार बनाया, फिर दूसरे वाले में फिर से निडल डाली और इसको भी ऐसे बनाया और दोनों को उतार दिया। 1 फंदा ऐसे बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, 1 फंदा उल्टा, 2 फंदे उल्टे, फिर 1 फंदा ऐसे बनाया, 2 में ऐसे निडल डाली, उसको एक बार बनाया, पहले वाले में फिर से बनाया इसको और 1 फंदा ऐसे सीधा, फिर 2 फंदे उल्टे, फिर 1 फंदा सीधा बनाया, फिर 2 फंदों में ऐसे निडल डाली और इनको ऐसे बनाया, फिर पहले वाले में फिर से डाली निडल और ऐसे, और 1 फंदा सीधा, 2 फंदे उल्टे, फिर 1 फंदा सीधा, फिर 2 में वही करना है, निडल डाली, पहले वाले को बनाया और ये छोड़ दिया, फिर 1 फंदा सीधा, 2 फंदे उल्टे और ये लास्ट का फंदा। उल्टी लाइन में जैसा जहाँ पे दिखेगा, जहाँ पे सीधा फंदा दिखेगा उसको सीधा बनाना है, जहाँ पे उल्टा दिखेगा उसको उल्टा बनाना है। इस तरीके का डिज़ाइन आपका बन जाएगा और पूरे में ऐसे ही कंटिन्यू होगा। ये जेंट्स स्वेटर का डिज़ाइन है और बहुत इजी है। तो ये था आज का डिज़ाइन। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।